भाई मेरे पास में है ये बोट की तरफ से आने वाला एक सस्ता सा पावर बैंक जिसका नाम है बोट PB310 प्रो। भाई ये है भाई वायरलेस चार्जिंग वाला पावर बैंक। अगर आपके पास में आईफोन है और अगर आप भी वायरलेस चार्जिंग वाला पावर बैंक लेना चाहते हो सस्ते में तो ओनली फॉर 1500 रुपए में आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको बहुत सारे पोर्ट्स मिल जाएंगे ऊपर की तरफ। एंड भाई ये वायरलेसली चार्ज भी करता है फोन को। अभी मेरे पास में S21 FE है, मैं इसको लगाऊंगा। भाई आपको यहाँ पर एक बटन प्रेस करना है ऊपर वाला और जैसे ही आप देख पाओगे चार्ज हो रहा है। तो ये काफी बढ़िया है भाई, आप 1500 रुपए में इसको बाय कर सकते हो, अमेजोन पे अभी अवेलेबल है।